भारत का हर नौजवान बन सकता है अग्निवीर। चल झूठी, तू बन सकती है क्या? मोदी सरकार ने क्रांतिकारी ऐलान किया है। कौन? वही मोदी जो व्यापारी बना हुआ है, तमाम जनता का संपत्ति अपना बाप का संपत्ति समझ कर बेच रहा है। मोदी सरकार ने क्रांतिकारी ऐलान किया है। हाँ, मैंने सुन लिया, इसमें नई कोई बात नहीं। बेटो, एक ट्रांसफॉर्मेटिव योजना तो तुम हकला क्यों रहे हो? सही से बोलो ना, कि डर लग रहा है तुम्हें? फुली मॉडर्न और वेल इक्विप बनाएगी। तो क्या अब तुम अपना बेटा को फौजी बनाओगे या खुद ही जाओगे फौज बनने? नौजवानों को वर्ल्ड क्लास की आर्मी ट्रेनिंग मिले। मात्र 7-8 महीना में कहीं रखा हुआ है क्या जो गए और खा लिए? 4 साल तक 48 लाख का जीवन बीमा हाँ सुनो, लेकिन तुम पैसा नहीं निकाल सकते। मिलेगा और 4 साल बाद होने पर फिर देश में बेरोजगारों की असली फौज खड़ी हो सकती है। ये बात तो सही है, यही होगा। जॉब अपॉर्चुनिटीज जो हैं उनमें इनको प्रायोरिटी दें। अरे तू क्या देगा? तू तो जो बना हुआ है उसे ही बिगाड़ रहे हो। वीडियो को रुकने नहीं देना है, ज्यादा से ज्यादा शेयर करना, इतनी तो ताकत होगी। एक शेयर करने की ताकत तो होगी कि वो भी नहीं है तो